राजधानी दिल्ली का एक बड़ा सरकारी अस्पताल, लेकिन यहाँ मरीजों से पहले कुत्ते का निरीक्षण। सोशल मीडिया पर वायरल हो रही एक तस्वीर ने दिल्ली के गुरु तेग बहादुर यानी जीटीबी अस्पताल की व्यवस्था पर सवाल खड़े कर दिए हैं। तस्वीर में एक कुत्ता अस्पताल की दीवार पर पेशाब करता नजर आ रहा और आसपास तीमारदार बैठे हुए हैं। बताया जा रहा है कि ये तस्वीर दिल्ली के सरकारी अस्पताल जीटीबी का है। अगर ऐसा है तो सोचिए, जहाँ इलाज होना चाहिए वहाँ साफ सफाई की ऐसी हालत क्यों? राजधानी के बड़े अस्पताल में इस तरह की व्यवस्था प्रशासन की जिम्मेदारी पर बड़ा सवाल है। क्या मरीजों की सुरक्षा और स्वच्छता पर सिर्फ कागज तक सीमित है? अब देखना होगा कि संबंधित विभाग पर इस पर क्या कार्रवाई करता है।